ये है ना, और रैम देख लो, रैम देख लो कितना GB? 8 GB। ओके 8 GB वाला आता है। 8 GB रैम है, DDR4, NVMe SSD है, ये चलेगा। और ये बैटरी है। बैटरी नहीं है, हार्ड डिस्क है ये बैटरी है YRD। यहाँ पे SSD लगेगा, इधर आपका एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लगेगा, और यहाँ SSD लगेगा, वो दिखा दो। वो SSD NVMe लगेगा। हाँ अरे नहीं है यार, कहाँ उतर गया? रुकना अपना काम हो जाएगा ना। ठीक है। और कुछ